हेलो फ्रेंड्स, आज बनाएंगे अदरक और ड्राई फ्रूट्स का हलवा जो कि टेस्टी भी होता है और गुणों से भरपूर होता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने 150 ग्राम अदरक ले लिया है। इस तरह से इसका जो बीच से गांठ रहेगा ना उसको निकाल देंगे और स्किन को खुरच के इस तरह से छील लेंगे। जहाँ से भी गांठ होगा उसको तोड़ लेंगे और इस तरह से अच्छे से छोटे छोटे टुकड़े करके इसका स्किन ऊपर वाला पूरा निकाल देंगे। देखिए निकाल दिए हैं। अब इसी तरह से देखिए हल्दी भी ले लिए हैं थोड़ा सा, इससे कलर भी अच्छा आएगा, हलवा का टेस्ट भी बहुत बढ़िया आएगा इसमें। हल्दी को भी इस तरह से छील लेंगे और सभी को अच्छे से धो लेंगे। इस तरह से देखिए धो लिए हैं सबको। अब इसके छोटे छोटे टुकड़े कर देंगे ताकि मिक्सी में चलाने में आसानी हो। इस तरह से देखिए अदरक और हल्दी सबको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिए हैं। अब इसको एक जार में ट्रांसफ़र कर देते हैं। देखिए जार में ट्रांसफ़र कर दिए हैं और ये रात को मैंने ड्राई फ्रूट्स भिगा के रख दिया था। इसमें नारियल है, छुहारे हैं, बादाम है, किशमिश है और ये पानी का यूज हम अदरक को पीसने में और ड्राई फ्रूट्स को पीसने में करेंगे। देखिए अदरक पीस गया है। अब इसी जार में ड्राई फ्रूट्स को भी पीस लेते हैं। इसी पानी का यूज करेंगे। देखिए ड्राई फ्रूट्स भी पीस गया है। अब एक कढ़ाई लेंगे, उसमें 2 चम्मच घी डालेंगे। यहाँ पे आप आधा तेल आधा घी का भी यूज कर सकते हैं। ये हलवा तेल में भी अच्छा लगता है। जब घी मेल्ट हो जाए तो खड़े कुछ ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। उसको भी 1 से 2 मिनट तक सुनहरा होने तक भून लेंगे। देखिए ये इसका कलर सुनहरा हो गया है, इसको निकाल देते हैं। अब इसी कढ़ाई में आधा चम्मच जीरा डालेंगे। इस हलवे में जीरे का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, इसलिए जीरा ज़रूर डालिएगा। और जीरा डालने के बाद ये अदरक 1-1 चम्मच करके डालेंगे। सारा एक बार में नहीं डालेंगे, नहीं तो ऊपर तक छींटा आएगा। और इस तरह से अब पूरा डाल देंगे और इसको लगातार चलाते हुए 5 से 7 मिनट तक भून लेंगे। मीडियम गैस का फ्लेम हमेशा मीडियम टू लो ही रखेंगे और इस तरह से लगातार चलाते रहेंगे। और देखिए इस तरह से जब एकदम से पानी पूरा सूख जाए तब इसमें ड्राई फ्रूट्स का ये पेस्ट डाल देंगे। जार अच्छे से निकाल के, जार से अच्छे से निकाल के इसमें सारा डाल देंगे और लगातार चलाते हुए इसको भूनते रहेंगे जब तक कि इसका घी ऊपर तक नहीं आ जाता है। और देखिए इसको बीच में 1-2 चम्मच इसमें घी डालेंगे जिससे कि इसकी भुनाई और बढ़िया हो, अच्छी तरह से ये भुन जाए। जब ये ड्राई फ्रूट्स और अदरक अच्छे से भुनेगा तो हलवे का टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। और ये हलवा खाने से सर्दी खांसी जुकाम से राहत मिलती है और ठंड के मौसम में ये तो बहुत अच्छा एक मेडिसिन का काम करता है। और ये 200 ग्राम मैंने गुड़ का क्रश करके गुड़ को डाल दिया है। ये मीठा अपने हिसाब से ज़्यादा कम भी कर सकते हैं, लेकिन इतना परफेक्ट जाएगा। और इस तरह से लगातार चलाते हुए इसको गुड़ को मेल्ट होने देना है। और देखिए जैसे जैसे गुड़ मेल्ट हो रहा है हलवे में शाइनिंग सी आ रही है। देखिए इसमें अलग से शाइनिंग आ रही है। इसको पास से दिखाते हैं आपको। देखिए कितना चमक रहा है ये और खाने में इसका टेस्ट भी बहुत बढ़िया आएगा। देखिए इस तरह से जब ये इकट्ठा होने लगे और ये गाढ़ा हो गया है, अब इसको गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको थोड़ा ठंडा होने देंगे। ठंडा होके और भी ये गाढ़ा होगा। देखिए कितना गाढ़ा हो गया है। अब इस स्टेज पे ड्राई फ्रूट्स को काट के इसमें डाल देंगे, जिससे कि जब हलवा खाएंगे ना तो मुंह में क्रंची
फ्लेवर आएगा आपको हलवे में। और इस तरह से प्लेटिंग कर देते हैं। ये ड्राई फ्रूट्स का हलवा बहुत टेस्टी लगता है खाने में, और उन माँओं के लिए तो बहुत अच्छा होता है जो बच्चे को फीड कराती हैं। जच्चा बच्चा दोनों के लिए बहुत बढ़िया होता है, और ये सर्दी खांसी जुकाम से भी राहत दिलाने वाला होता है। थकान कमजोरी सबसे राहत दिलाएगा। और इस तरह से ड्राई फ्रूट से सजा के ये हलवे को बनाएंगे। आप भी एक बार हमारे तरीके से ये ड्राई फ्रूट्स और अदरक का हलवा ज़रूर बनाइए। और मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ अगले वीडियो में।